देश भर के मौसम को लेकर बड़ी खबर। उत्तर भारत में एक बार फिर से मौसम बदल सकता है। भारतीय मौसम विभाग यानी कि IMD के मुताबिक आज से 3 फरवरी के बीच 2 पश्चिमी विक्षोभ सक्रिय रहेंगे। इसके चलते जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, पंजाब, हरियाणा और चंडीगढ़ में हल्की से मध्यम बारिश हो सकती है। वहीं उत्तर पश्चिमी और मध्य भारत के मैदानी इलाकों में हल्की बारिश होने की संभावना है। राजस्थान के कई हिस्सों में आज ओलावृष्टि देखने को मिल सकती है। वहीं अगले कुछ दिनों तक उत्तर पश्चिम भारत में तापमान 3 से 5 डिग्री के बीच बढ़त और फिर से 2 से 4 डिग्री के बीच गिरावट होने की संभावना है। वहीं महाराष्ट्र में अगले 2 दिनों में तापमान में 2 से 3 डिग्री की गिरावट हो सकती है। वहीं दिल्ली की बात करें तो दिल्ली में आज सुबह मौसम आंशिक बादलों के साथ ठंडा रहेगा। सुबह हल्का कोहरा देखने को मिल सकता है। वहीं दोपहर में मौसम थोड़ा बहुत खुले रहेगा, लेकिन शाम और रात को गरज चमक के साथ तेज हवाओं के साथ बारिश हो सकती है। वहीं दिल्ली में अधिकतम तापमान 20 और 22 डिग्री के बीच तो वहीं न्यूनतम तापमान 6 और 8 डिग्री के बीच रहेगा। इस दौरान गरज चमक और 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से तेज हवाएं चल सकती हैं। उत्तर प्रदेश की बात करें तो यूपी के मौसम में बदलाव देखने को मिल रहा है। कभी बारिश तो कभी कोहरा आफत बना हुआ है। मौसम विभाग के मुताबिक प्रदेश के अलग अलग जिलों में काले बादलों की आवाजाही देखने को मिलेगी। अगले 2 दिनों में अधिकतम तापमान में कोई खास बदलाव देखने को नहीं मिलेगा। उसके बाद धीरे धीरे थोड़ा उछाल आएगा। वहीं पूर्वी यूपी के कई जिलों में आज 100 से 500 मीटर की दक्षता वाला कोहरा नजर आएगा। इसके लिए पश्चिमी यूपी के कई शहरों में 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार से हवाएं चलेंगी। तो वहीं 2 फरवरी को आसमान में बादल छाए रहेंगे। पंजाब और चंडीगढ़ में भी आज से लेकर मंगलवार तक अलग अलग स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होगी। आज 4 जिलों जिनमें पठानकोट, होशियारपुर, नवाबशहर और रूपनगर में अलग अलग स्थानों पर हल्की से मध्यम बारिश होने की संभावना है। इसके साथ ही कई जिलों में धुंध का असर भी देखने को मिलेगा। तापमान में 1 डिग्री का इजाफा हो सकता है तो अब सामान्य से करीब पहुंच गया है। बठिंडा में सबसे कम तापमान 5.5 डिग्री के बीच दर्ज किया गया है। पहाड़ी राज्यों की बात करें तो हिमाचल प्रदेश में मौसम का पूर्वानुमान को लेकर एक बार फिर से बारिश की खबरों का अंदाजा लगाया जा रहा है। IMD के अनुसार राज्य में मौसम का मिजाज बिगड़ने वाला है। बता दें कि 3 महीने के सूखे के बाद जनवरी में मौसम ने काफी हद तक राहत पहुंचाई थी। मौसम विभाग केंद्र शिमला की ओर से जारी पूर्व अनुमान के अनुसार प्रदेश के ऊंचाई वाले क्षेत्रों में हल्की बर्फबारी और निचले इलाकों में हल्की बारिश होने की संभावनाएं बताई गई है। हालांकि राजधानी शिमला में सुबह से मौसम साफ बना हुआ है, लेकिन शाम तक मौसम बिगड़ने के आसार पूरी तरह से बने हुए हैं। मौसम विभाग के ताजा बुलेटिन के मुताबिक जम्मू कश्मीर, लद्दाख, हिमाचल प्रदेश, उत्तराखंड में हल्की से मध्यम बारिश और ऊंचाई वाले इलाकों में बर्फबारी संभव है। पंजाब, हरियाणा, चंडीगढ़, पश्चिमी उत्तर प्रदेश, राजस्थान के कई हिस्सों में बारिश के साथ तेज हवाएं चल सकती हैं, जिसकी रफ्तार 30 से 40 किलोमीटर प्रति घंटे की रफ्तार हो सकती है। वहीं पश्चिमी और पूर्वी राजस्थान में ओलावृष्टि की भी चेतावनी जारी की गई है। सुबह के समय उत्तर प्रदेश, हरियाणा, पंजाब, उत्तराखंड और बिहार के कई इलाकों में घना कोहरा को लेकर भी अलर्ट जारी किया गया है। अरुणाचल प्रदेश की बात करें तो अरुणाचल प्रदेश में हल्की बारिश के आसार हैं। गुजरात में भी अगले 24 घंटे में तापमान में हल्की बढ़ोतरी होने के बाद फिर से गिरावट संभव है। पूर्वोत्तर राज्यों में बादल और बारिश के साथ सिलसिला बना रहेगा। मौसम विभाग के डिवीजन एग्रामेट ने ओलावृष्टि और तेज हवाओं को देखते हुए किसानों को खास चेतावनी जारी की है। एग्रोमेट के मुताबिक राजस्थान और उत्तर भारत के किसान अपनी फसलों को ओलों से बचाने के लिए जाल या फिर अस्थायी ढकाव का इस्तेमाल करें। वहीं बागवानी और सब्जी वाली फसलों का सहारा देने की सलाह दी गई है ताकि तेज हवाओं से नुकसान न हो। कोहरे और ठंड को देखते हुए सिंचाई और कटाई जैसे काम मौसम साफ होने पर ही करें। वहीं पशुपालक अपने मवेशियों को ठंड और बारिश के दौरान सुरक्षित स्थान पर रखें और सूखा और चारा उपलब्ध रखें। किसान तक, किसान तक, किसान तक, किसान तक, किसान तक, किसान तक, किसान तक। खाना है तो उगाना है, खाना है तो उगाना है, किसान तक, खाना है तो उगाना है। किसान तक, खाना है तो उगाना है।